चैनल रिजॉर्स विद एडिट। आज मैं ये ब्लॉक्स को अनबॉक्स करने वाली हूँ जो कि छोटे बच्चों के लिए बहुत अच्छे हैं। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। यहाँ से ये खुलेगा, सारे नीचे गिर गए। मैंने निकाल देते हैं, नीचे तक निकाल देती हूँ। हाँ, तो इसमें कुछ फर्स्ट हम ऐसे कलेक्शन बनाएंगे, कलर्स के टाइप में बनाए हो जाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग येलो कलर रखे हैं। ऐसे लोग बहुत चीज़ें बना सकते हैं। इसके पीछे भी आपको यहाँ पर मिलेगा कि अब 3-4 चीज़ ऐसे मिलेंगे आपको। हेलो किटी का पैकेज, जिसमें हेलो किटी भी यहाँ पर मिली हुई है। अब यहाँ पर हम लोग ग्रीन कलर से करते हैं। ये 2 हाउस बनाने की चीज़ है जिससे हम लोग हाउस को बना सकते हैं। हाउस के 2 ब्लॉक्स भी दिए हुए हैं। देन ये पिंक कलर के 2 विंडोज है, इनको भी इनको लगाया जा सकता है। देन ये हेलो किटी और इसका झूला है जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर है। हेलो किटी के साथ मिला है इसको। ओ माय गॉड, फिर हेलो किटी तो गिर गई। यहाँ पे हम लोग हेलो किटी रख लेते हैं। हम ये कुछ टाइप में हेयर क्राफ्ट करके है, इसको यहाँ रख लेते हैं। और ये 2 व्हील हैं, ये पर्पल कलर के बहुत प्यारे प्यारे लाइट पर्पल में हमें 2 लंबे लंबे ब्लॉक्स मिले हैं। एंड सम ऑफ देम आर ब्लू और 2 पिंक एंड 2 वाइट। तो चलिए हम लोग इसमें से कुछ देख के बनाते हैं। मुझे मेरा कोई आइडिया नहीं कि मैं क्या बनाऊँ, तो मैं ये बना रही हूँ। इसको बनाना बहुत ईजी होगा। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ हमें क्या करना होगा कि हमें कोई भी ब्लॉक लेना होगा, पतला वाला। एंड उसमें हम लोग को इसका हाफ वाला आता है, उसको लेना है, उसको बीच में लगा देना है, जिसमें यहाँ पे 2 पॉइंट्स बचेंगे, यहाँ पे 2 पॉइंट्स बचेंगे। एक और लगाना है हमें, तो मैंने लिया इस बार ग्रीन, बिकॉज एक ही कलर बार बार अच्छा नहीं लगेगा। हमें फिर एक लंबा ब्लॉक लेना है, जिसके लिए मैंने येलो यूज़ किया है, बिकॉज मैं चाहती हूँ पर्पल को मैं ऊपर लगाऊँ। ओके, फिर से हमें ये ब्लॉक लेना, तो मैंने ये ले लिया। एंड देन इसमें बताया गया है कि हमें ये माइनक्राफ्ट वाला मिलेगा, ये वाला, इसको यहाँ लगाना है। ये हवा में उड़ती भी टूट ही रहा है। हाँ, अब यहाँ पे हम लोग ये व्हील्स वाले लगाएंगे। ऊपर से हम लोग एक और ब्लॉक लगाएंगे लंबा वाला। पिक्चर इज रेडी, एकदम सेम लग रहा है, बट गलत हम लोग के साथ हो गया, ये टूट गया। बट इसको फिर जोड़ भी सकते कि ब्लॉक्स हैं। तो फर्स्ट मैंने ये कुछ शेप क्राफ्ट टाइप बनाया है। अब हम लोग झूला बनाते हैं, सॉरी, अब हम लोग बनाएंगे ये, जिसके लिए हमें एक लंबा ब्लॉक चाहिए। बट लंबा ब्लॉक है नहीं, तो मैं क्या करूँगी, जुगाड़ से बनाने वाली हूँ। इसमें हमें हाफ के टूट लेने हैं, उसको 2 ब्लॉक्स पे रखना है, इसी को 1 और 2 ऐसे। मतलब हम लोग इसको एक ही पे अड़ाने वाले हैं, ऐसे अड़ा देंगे। उसके बाद हमारे पास ज़्यादा ब्लॉक्स नहीं, 2 ही हैं, तो इसके अलावा हम क्या करेंगे, ये वाला कैसे किस काम का होगा। अच्छा, तो फिर हम लोग ये पतला लेंगे, पतला वाला आता है, इसको नहीं, यहाँ पे पहले नहीं लगाएंगे, हम लोग कोई भी ब्लॉक लेंगे, पहले यहाँ लगाएंगे। एंड फिर क्या बताया गया है कि इसमें हम लोग एक और लंबा लगाना, बट नहीं है, सो हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। आई थिंक काम करना चाहिए, बट नहीं कर रहा, तो मुझे इसको लगा के रखेंगे, जिसमें ज़्यादा काम नहीं हो रहा है। हाँ, ठीक है। फिर यहाँ पे हम लोग पतले पतले ब्लॉक्स को तैयार करेंगे, यहाँ पे लगाएंगे, यहाँ पे एक और लगाएंगे, इसके ऊपर एक और डबल लगने वाला है, इसलिए। और लास्ट में कोई और कलर चाहती हूँ, मैंने ब्लू लिया है। एंड नाउ दिस वन इज ऑल्सो रेडी। अब हम लोग हेलो किटी को बैठाने वाले झूले पे, क्योंकि ये है इसका। मेरे को क्यों लग रहा है कि हाउस बनाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो मैं नहीं बना रही हूँ, वरना मैं इधर बनाती। तो मैंने क्या है, तो देखिए यहाँ पे हेलो किटी झूला झूल सकती है, और ये सच्ची में बहुत अच्छा झूला है एक्चुअली।
वो चलाना है, किसी को भी कैसे झुला दीजिए, चींटी भी इससे आके बैठ जाएगी झूलने के लिए। सो यही आज का मेरा वीडियो था, एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल। बाय।